एक हरे भरे जंगल में एक पेड़ और एक छोटी चिड़िया रहती थी। चिड़िया रोज उसी पेड़ की शाख पर बैठकर गाना गाती थी। पेड़ को उसकी आवाज बहुत प्यारी लगती थी। दोनों की गहरी दोस्ती हो गई। एक दिन लकड़हारे जंगल में आए। उन्होंने पेड़ को काटना शुरू किया। चिड़िया रोती रही, मत काटो, ये मेरा घर है। लेकिन किसी ने नहीं सुनी। पेड़ गिर गया, चिड़िया उड़ गई। उस दिन से वो जंगल कभी वैसा नहीं रहा। हर शाम चिड़िया दूर से उस जगह के ऊपर उड़ती है जहां कभी उसका पेड़ था। और हाँ, वो चिड़िया आज भी रो रही है। फिर भी क्यों किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया?